आपदा के दंश से फीकी होली में परंपरा को बचाने को मल्ली बाजार में खेली जा रही कुमाऊनी होली। पिछले वर्ष एलधारा से आई आपदा ने मल्ली बाजार धारचूला के 6 परिवारों के आवासीय भवन जमींदोज कर दिए थे। वरिष्ठ व्यापारी मल्ली बाजार के आपदा में अपना आशियाना गंवा चुके ओपी वर्मा ने बताया कि 1945 में धारचूला नगर में कुमाऊनी होली की शुरुआत हुई थी। पिछले वर्ष आपदा के बाद जीवन भर की पूंजी से बनाए गए आशियाने को तो गंवा चुके हैं, लेकिन फिर भी पूर्वजों की परंपरा को बचाने के लिए होली खेली जा रही है। हम लोग होली का त्योहार आनंद पूर्वक मना रहे हैं। देखें इतनी आपदा में भी हम अपने त्योहार की इस कुमाऊं की होली की परंपरा को जीवित रख रहे हैं। तो ये आप लोग कब से यहाँ पे इसको चलाते हैं? ये लगभग 1945 से ये होली यहाँ आई है। इससे सबसे पहले प्रेम वल्लभ खलपाल जी ने इसका किया, ये कुमाऊनी होली का। उसके बाद स्वर्गीय दुर्गा दत्त जी ने इसकी कमान संभाली। उसके बाद जो है ये श्री नारायण लाल वर्मा इसके मुख्य हैं, इसके आजकल होली के आयोजक। और बीच में प्रकृति की मार के कारण वह अभी फिलहाल पिथौरागढ़ चले गए हैं। और इस बार जो है होली में अन्य लोग सब हमारे जय सिंह दानू जी और व्यापार संघ अध्यक्ष श्री थापा जी, भुवनचंद जी और उत्तम बराल, भुवनचंद वर्मा, ये सब मिलके मना रहे हैं। मैं आज इस होली के संबंध में बताना चाहता हूँ। बुजुर्गों के द्वारा ये होली प्रारंभ की गई थी, लेकिन विगत ये जो है आपदा की मार से हम लोग जो है इस वर्ष होली जो है बहुत धूमधाम से नहीं मना पा रहे हैं। लेकिन इस हमारी संस्कृति को, परंपरा को बचाए रखने के लिए कम मात्रा में, संख्या बल भी कम है, इसलिए कि यहाँ पर आपदा आई। विगत वर्षों में आपदा आने के कारण जो है ये तहस नहस हो गया। 6 परिवारों के मकान जमींदोज हो गए थे। और इसी क्रम में 4 परिवार हमारे जो ये जिसके यहाँ होली खेलते थे, हमारे आदरणीय नारायण लाल जी वर्मा जी का मकान भी यहाँ पर जमींदोज हो गया था। और इस वर्ष हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी ने इसमें 20 करोड़ रुपए दिया है। लेकिन हमको आशा है, भरोसा है, और इसी आशा के साथ हम लोग थोड़े कम मात्रा में है लेकिन होली खेल ले, इसलिए कि उन्होंने हमको कुछ संजीवनी बूटी यहाँ पर दी है। इससे हमको आस जगी है कि आने वाले दिनों में इसका मरम्मत होगा, ट्रीटमेंट होगा, और हम पुनः इस होली को आगामी वर्षों में बहुत भव्यता से खेलने का प्रयास करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। महिलाओं को मिले समान अधिकार। ब्लॉक सभागार में महिला दिवस से पूर्व आयोजित कार्यक्रम में महिलाओं ने कही अपनी बात। विकासखंड सभागार धारचूला में क्षेत्र की विभिन्न सामाजिक संगठन व राजनीतिक दलों से जुड़ी महिलाओं ने एकजुट होकर महिला दिवस पर कार्यक्रम का आयोजन किया। मुख्य अतिथि IAS दिवेश सासनी, उप जिलाधिकारी धारचूला, पूर्व ब्लॉक प्रमुख राधा बिष्ट, पूर्व प्रमुख डीडीहाट चंद्रा कन्याल, BDO दीवान सिंह कन्याल के द्वारा दीप प्रज्वलित कर संयुक्त तौर पर कार्यक्रम का उद्घाटन किया गया। वक्ताओं के द्वारा महिलाओं के उत्थान के लिए बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, लैंगिक असमानता, महिला हिंसा सहित विभिन्न विषयों पर जानकारी दी गई। मुख्य अतिथि दिवेश सासनी ने महिलाओं से अपने अधिकारों के प्रति जागरूक रहकर खुद को स्वावलंबी बनाने के लिए सरकार के द्वारा संचालित योजनाओं का लाभ लेने का आह्वान किया। कार्यक्रम का संचालन सामाजिक कार्यकर्ता लीला बगन्याल ने किया। आज ब्लॉक सभागार में महिला अंतर्राष्ट्रीय दिवस का आयोजन किया जा रहा है। वैसे तो हम इस आयोजन को 8 मार्च को करते थे, और आज 8 मार्च को होली होने के कारण हम लोगों ने जो है इसको 6 मार्च को ही किया गया है। इसमें हम लोगों ने कई मुद्दे रखे हैं, जैसे बाल विवाह है, दहेज प्रथा है, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ है। इस कार्यक्रम को करते हुए हम लोगों ने आगे बढ़ाया है इस कार्यक्रम को। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 6 मार्च को इसलिए होली होने के कारण मनाया जा रहा है। हम सारी महिलाओं ने मिलकर ये अंतर्राष्ट्रीय प्रोग्राम सेलिब्रेट करने का जो प्रोग्राम रखा था, बहुत अच्छे से सारी महिलाओं ने भागीदारी दी है। और जो सरकार गवर्नमेंट द्वारा लैंगिक समानता का जो विजन रखा गया है, उस विजन को हम लोग भी साकार कर पाएँ और इम्प्लीमेंट कर पाएँ। आगे लैंगिक भेदभाव का जो है खाई वो पाट सकें, इसीलिए हमारी महिलाएं उसमें जागरूक होने का प्रयास करेंगे और सभी लोग मिलके उस थीम को आगे बढ़ाएंगे। जय हिंद जय भारत। वैसे 8 मार्च को होता है, इस बार होली होने के कारण 6 तारीख को मनाया जा रहा है। 1 तारीख से 8 तारीख तक मैं अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस का कार्यक्रम जगह जगह पर आयोजन होता है हर प्रतिवर्ष। इसमें मेन फोकस हमारी महिला हिंसा और लिंग अनुपात पर, जो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ और लिंग अनुपात पर और नशा पर, उसमें ज़्यादा फोकस है। साथ ही महिला हिंसा पर और बाल विवाह पर भी फोकस है हमारा। इसमें भी जागरूकता कार्यक्रम चल रहा है हमारा।
और साथ ही होली में जो नशाई चलती है क्षेत्र में, लोग शराब पीते हैं, उसमें भी फोकस दिया गया है कि महिलाओं की तरह कि होली खेले, रंगों की होली पे मस्ती कीजिए, लेकिन आप नशा मत कीजिए। जैसा कि प्रतिवर्ष महिला दिवस 8 मार्च को मनाया जाता है, लेकिन इस बार 8 मार्च को होली होने की वजह से हमने 6 मार्च को ही महिला दिवस मनाया जा रहा है। और महिला दिवस के उपलक्ष्य में तमाम समस्त क्षेत्रवासियों की महिलाएं आए और महिला दिवस के उपलक्ष्य में हम लोगों ने यहाँ पे सभी महिलाओं ने अपने अपने विचार भी रखे और जिस प्रकार से महिलाओं के बारे में थोड़ी सी जानकारी हम लोगों ने दी कि महिलाओं के बारे में क्या राइट्स है, उनके बारे में भी हमें पता चला और हमने बाकी महिलाओं को भी जागरूक करने का काम किया और खुशी हर्षोल्लास के साथ आज पूरे क्षेत्र की महिलाओं ने महिला दिवस मनाया। आईटीबीपी के द्वारा आयोजित 2 दिवसीय खेल प्रतियोगिता का पुरस्कार वितरण के साथ हुआ समापन। वॉलीबॉल में बॉन, फुटबॉल में ग्राम नागलिंग बनी विजेता। 36वीं वाहिनी आईटीबीपी लोहाघाट द्वारा सिविक एक्शन कार्यक्रम के तहत दारमा घाटी के विभिन्न ग्रामीणों के लिए वॉलीबॉल और फुटबॉल प्रतियोगिता का आयोजन गोठी कैंपू में कराया गया। पहले दिन सीपीडब्ल्यूडी के एई अनिल सिंह बगन्याल ने कार्यक्रम का उद्घाटन किया। समापन अवसर पर सोमवार को मुख्य अतिथि उप जिलाधिकारी दिवेश सासनी रहे। उन्होंने आईटीबीपी द्वारा आयोजित खेल प्रतियोगिता की सराहना करते हुए कहा कि ऐसे आयोजनों से खेल प्रतिभाओं को आगे बढ़ने का मौका मिलता है। आईटीबीपी के एसी जीडी बालकृष्णन ने बताया कि वॉलीबॉल में कुल 8 टीम और फुटबॉल में 4 टीमों ने प्रतिभाग किया। वॉलीबॉल में फाइनल मैच बोन और सोनदुक्तू के बीच हुआ। ग्राम बोन ने 3-1 से मुकाबला जीतकर विजेता बनी। वॉलीबॉल मैच का फाइनल मुकाबला नागलिंग और सोनदुक्तू के बीच हुआ, जिसमें नागलिंग 2-1 से विजेता बनी। विजेता टीम को मुख्य अतिथियों के द्वारा 12,500 रुपये और उप विजेता टीम को 7,500 रुपये की धनराशि और ट्रॉफी पुरस्कार के रूप में प्रदान की गई। साथ ही आईटीबीपी द्वारा सभी टीमों को खेलकूद की सामग्री भी वितरित की गई। इस दौरान इंस्पेक्टर बहादुर सिंह, इंस्पेक्टर बलबीर सिंह, सब इंस्पेक्टर सुरेंद्र सिंह, एसआई आशुतोष जगगोला, महेश कार्की, हेड कांस्टेबल भवान नब्याल, संतोष बोनाल, जगमोहन सहित दर्जनों ग्रामीण भी मौजूद रहे। गुंजी में पेयजल संकट से जूझ रहे लोगों ने शासन प्रशासन के खिलाफ जताई नाराजगी। गुंजी की सरपंच लक्ष्मी गुंजाल ने बताया कि गांव में इन दिनों पेयजल की काफी परेशानी हो रही है। ग्रामीणों को कोटी नदी से पेयजल आपूर्ति करने को मजबूर होना पड़ रहा है। उन्होंने शासन प्रशासन के खिलाफ भी नाराजगी जताई है। गरीब की वजह से यहाँ पे 70 से 80 परिवार यहाँ पर काम करती है, तो ये परिवार यहाँ पे बैठी हैं और काम भी कर रही है और पानी के लिए बहुत तरस है। यहाँ पे नदी किनारे जाके पानी ले रहे हैं और हेल्प के लिए आईटीबी, एसएसबी और गिरीफ वाले गाँव की व्यवस्था यहाँ पे कर रहे हैं और गाँव वाले बहुत परेशान हैं और शासन प्रशासन से भी नाराज हैं। धन्यवाद। मुनस्यारी तल्ला जोहार में होली की धूम हर्षोल्लास के साथ पारंपरिक लोकगीतों का हो रहा आयोजन। मुनस्यारी के तल्ला व मल्ला जोहार में दर्जनों गांव में होली की धूम मची हुई है। स्थानीय लोगों के द्वारा पारंपरिक लोकगीतों का गायन करते हुए हर्षोल्लास से होली का उत्सव मनाया जा रहा है। तेजम तहसील के हुपली बांसबगड़ में भी महिला पुरुषों के द्वारा पारंपरिक तौर पर होली का पर्व मनाया जा रहा है। इस दौरान दीपू चुफाल, भरत चुफाल, गोविंद सिंह, खीमगिरी सहित दर्जनों लोग मौजूद रहे। नेपाल से धारचूला पहुंचे लोगों ने जमकर खेली होली। बोले रोटी बेटी के रिश्ते होंगे और मजबूत। नेपाल रंग समाज के लोगों ने भारत धारचूला आकर अपने रिश्तेदारों के साथ होली खेली। रंग हिंदी और नेपाली गीतों के साथ धूमधाम से होली का पर्व मनाते हुए एक दूसरे को मिठाई खिलाकर शुभकामनाएं दी। धारचूला नेपाल के पूर्व विधायक गेल्बू बोरा और वरिष्ठ सुरुदेवी ने कहा कि इस प्रकार के त्योहारों से दोनों देशों के लोगों में आपसी भाईचारा बढ़ता है, जिससे रोटी बेटी के रिश्ते और भी ज्यादा मजबूत बनते हैं। गोलमा में विधायक हरीश धामी होली मिलन कार्यक्रम में हुए शामिल। ग्रामीणों के संग खेली होली। मुनस्यारी तहसील के गोलमा में आयोजित होली मिलन कार्यक्रम में विधायक हरीश धामी ने शिरकत की। उन्होंने ग्रामीणों के संग पारंपरिक लोकगीतों की धुन पर अबीर गुलाल लगाकर स्थानीय लोगों के साथ होली खेली। उन्होंने सभी से शांतिपूर्वक रंगों के पर्व को मनाने की अपील करते हुए ग्रामीणों की समस्याओं को भी सुना। मौके से ही अधिकारियों को फोन कर कई समस्याओं का समाधान भी कराया। इस दौरान बड़ी संख्या में स्थानीय लोग भी मौजूद रहे।